रामराज पुलिस ने चेकिंग के दौरान बैराज चेक पोस्ट पर एक पिकअप गाड़ी में प्लास्टिक की कैरेटों के नीचे छिपाकर ले जाए जा रहे भारी मात्रा में अवैध पटाखे बरामद कर 2 युवकों को गिरफ्तार किया है। दरअसल मुजफ्फरनगर जनपद के रामराज थाने के एसओ राजेंद्र गिरी, एसआई माजिद अली, कांस्टेबल अशोक कुमार व जितेंद्र कुमार के साथ थाना क्षेत्र की बैराज पुलिस चौकी पर चेकिंग कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने बिजनौर की ओर से आ रही एक तिरपाल से ढकी हुई पिकअप गाड़ी को रुकने का इशारा किया तो गाड़ी चालक ने गाड़ी को भगाने का प्रयास किया, किंतु रामराज पुलिस ने बैरियर लगाते हुए गाड़ी को रोक लिया तथा गाड़ी की गहनता से तलाशी ली तो पुलिस ने उसमें रखी आम की खाली पेटियों के नीचे छुपाकर रखे गए 52 बोरे में धरतीमार पटाखे मिले। पुलिस के अनुसार गाड़ी से करीब 5 कुंतल पटाखे बरामद हुए हैं, जिस पर पुलिस ने पिकअप गाड़ी में सवार मीरापुर के मोहल्ला मुस्तरक निवासी तहसीन पुत्र यामीन व भुम्मा रोड कैथोड़ा निवासी दिलसाद पुत्र शौकात को गिरफ्तार कर उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करते हुए जेल भेज दिया है। एसओ राजेंद्र गिरी ने बताया कि पकड़े गए लोगों से बिजनौर से बिना लाइसेंस भारी मात्रा में पटाखे खरीदकर मीरापुर लेकर जा रहे थे, जिनके विरुद्ध विस्फोटक अधिनियम के तहत धारा के अंतर्गत मुकदमा दर्ज कर गाड़ी को सीज कर दिया गया। मीरापुर से मोहम्मद फरीद अंसारी और सादाब अंसारी की रिपोर्ट। सर, पटाखे पकड़ने के बारे में बताइए। ये श्रीमान वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक महोदय श्री अभिषेक यादव जी द्वारा चलाए गए आदेश के अनुसार बैराज पर हमारा एसआई श्री माजिद अली और हेड कांस्टेबल अशोक, कांस्टेबल जितेंद्र चेकिंग कर रहे थे। तो दौरान चेकिंग ये जो बिजनौर की तरफ से बोलेरो पिकअप गाड़ी जो यूपी 23T 2152 आई, इसे चेक किया गया तो इसमें 52 कट्टे जिनमें दीवार मार पटाखे भरे हुए थे। तो ये इसमें मिले, इसके बारे में पूछने पर इनसे लाइसेंस तलब किया गया तो इनके पास इसका कोई लाइसेंस नहीं था। इनके खिलाफ विस्फोटक अधिनियम की धारा 5/9 है का मुकदमा पंजीकृत कर जेल भेजा गया। पटाखे की कीमत कितनी होगी लगभग? कीमत करीब लगा लो ये 50,000 के आसपास समथिंग। कुल कितने लोग गिरफ्तार हुए? 2 लोग गिरफ्तार हुए हैं इसमें, एक है तहसीन और दूसरा है दिलसाद। गाड़ी कौन चला रहा? गाड़ी दिलसाद चला रहा है।